उसको चाहने की वजह कुछ भी नहीं, इश्क की आदत है बेवजह होना। प्यार में लोग बहुत मजबूत हो जाते हैं और बहुत कमजोर भी, मजबूत इतने कि सारी दुनिया से लड़ जाते हैं और कमजोर इतने कि सिर्फ एक इंसान के बिना नहीं रह पाते। कुछ लोग ऐसे भी अपने होते हैं जो सिर्फ हमारे सामने ही हमारे होते हैं। ज़रूरत से ज़्यादा वक्त और इज्जत देने से लोग आपको गिरा हुआ समझने लगते हैं। कोई रूठ जाए अगर तुमसे तो उसे फौरन मना लो, क्योंकि जिद की जंग में अक्सर दूरियां जीत जाती है। विश्वास किसी पर इतना करो कि वो तुम्हें छलते समय खुद को दोषी समझे, और प्रेम किसी से इतना करो कि उसके मन में सदैव तुम्हें खोने का डर बना रहे। टूटी हुई चीजें बहुत चुभती है, फिर चाहे वो कांच हो या रिश्ते। कोई खुशियों की चाह में रोया, कोई दुखों की पनाह में रोया। अजीब सिलसिला है जिंदगी का, कोई भरोसे के लिए रोया, कोई भरोसा करके रोया। हिम्मत मत हारना, तुम्हें भी तुम्हारे हिस्से की खुशियां जरूर नसीब होंगी। मसला ये नहीं कि दर्द कितना है, मुद्दा यह है कि तुम्हें परवाह कितनी है। अगर तुम्हें अपनी जिंदगी में खुश रहना है तो भूल जाओ उन्हें जो तुम्हें भूल गए। जिस दिन तुम्हें फर्क पड़ना बंद हो जाएगा, उस दिन सबको फर्क पड़ेगा। दूसरों को क्षमा कर दे, इसीलिए नहीं कि वो क्षमा के काबिल हैं, बल्कि इसीलिए क्योंकि आप शांति के हकदार हैं। ये दुनिया अक्सर सस्ते में उन्हें लूट लेती है जिन्हें खुद की कीमत का अंदाजा नहीं होता। 4 दिन गायब होकर देख लो, लोग आपका नाम तक भूल जाएंगे। इंसान सारी जिंदगी इसी धोखे में रहता है कि वो दूसरों के लिए बहुत खास है, हालांकि हकीकत यह है आपके होने और ना होने से किसी को कोई फर्क नहीं पड़ता। कदर वो होती है जो किसी की मौजूदगी में हो, जो किसी के जाने के बाद हो, उसे पछतावा कहते हैं। सच्चे इंसान की परीक्षा कभी मत लेना, क्योंकि वो पारे की तरह होते हैं। जब आप उन पर चोट करते हैं वो टूटते नहीं, लेकिन वो फिसल कर चुपचाप आपकी जिंदगी से निकल जाते हैं। तुम पर मरने से बेहतर था हम किसी हादसे में मर जाते। गुनाह कुछ हमसे हो गए यूं अनजाने में, फूलों का कत्ल कर दिया पत्थरों को मनाने में।